जब भी मेरे मोबाइल फ़ोन पे किसी का कॉल आ रहा है, जब भी मैं किसी से बात कर रहा हूँ, तो मेरे फ़ोन में ना वॉइस बहुत ही कम आ रहा है। आपके साथ ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं? चलिए मैं आपको बताता हूँ। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में यहाँ पे चले जाना है। सेटिंग जहाँ पे भी हो उसको ढूँढ लीजिएगा, उसको ऑन कर दीजिएगा। जब आप ऑन कर देंगे, ऑन करने के बाद फिर क्या करना है, इस तरीके से स्क्रॉल करना है। करने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ पे ढूँढ लेना है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अगर आपका देखिए वॉइस वगैरह नहीं आता है ना, तो सबसे पहले यहाँ पे देखना है कि कहीं आपका ये वाला ऑप्शन तो ऑन नहीं है। तो आपका अगर ये वाला ऑन होगा तो इस पे कर दीजिएगा रिंग मोड पे। इसको करने के बाद फिर भी वॉइस नहीं आता तो फिर नीचे जाइएगा। नीचे जाने के बाद फिर देखिएगा यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आ जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब। ये यहाँ पे भी नज़र आ जाएगा। बाकी अगर ऊपर देखेंगे तो ऊपर भी आपको नज़र आ जाएगा। यहाँ पे अगर आपका ये ऑन होगा ना, ब्लू कलर का होगा, तो इसको हटा दीजिएगा यहाँ से। यहाँ से अगर ना आप नहीं हटा सकते हैं, आप क्या कीजिएगा ना, यहाँ पे भी ऑप्शन मिलता है। जैसे कि यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे भी आपको ऑप्शन मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब, इसको ऑन करिएगा। ऑन करने के बाद यहाँ देखिएगा तो ये आपका ऑन होगा। इसको आप बंद कर दीजिएगा। अब इसको बंद कर देने के बाद फिर भी वॉइस नहीं आता, फिर क्या करें? फिर क्या कीजिएगा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ से सब कुछ करने के बाद छोड़ दीजिएगा। फिर मोबाइल को ऊपर से इस तरीके से स्क्रॉल करिएगा। करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा जहाज वाला या एरोप्लेन मोड, इसको ऑन करिएगा। ऑन करने के बाद इसको ऑफ़ कर दीजिएगा। जब आप इसको ऑफ़ कर देंगे, ऑफ़ करने के बाद फिर क्या करना है, यहाँ पर जाना है। यहाँ पर आपको एक, अगर आपका वीवो, ओप्पो का फ़ोन हो तो यहाँ पे ये वाला ऑप्शन नज़र आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए रीस्टार्ट का ऑप्शन नज़र आ जाएगा। रीस्टार्ट पे आप करके और फिर ऑन करके कर दीजिएगा तो आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। और आपके फ़ोन में जिस तरीके से आपका फ़ोन रीस्टार्ट होता है, रीस्टार्ट कर दीजिएगा। मेरा मानना है कि ये प्रॉब्लम बिल्कुल सक्सेसफुली ठीक हो जाएगा। अगर ठीक नहीं होता है तो आप किसी शॉप वगैरह पे ले जाके ठीक करवा लीजिएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी, जानकारी यूज़फुल लगी, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।